अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल आप सबके, कैसे हैं? तबीयत से ठीक है? सब खैरियत है? आई एम हैदर शेख और आज 14 अगस्त है तो डेली हैमस्टर साइफ़र कोड जो है वो मैं लेकर आ चुका हूँ यूट्यूब पे। आई एम द फर्स्ट जो सबसे पहले आपके सामने जो है साइफ़र कोड लगाने लगा है इस टाइम। तो आज का जो साइफ़र कोड है उसका वर्ड है इनकम, INCOME, इनकम। तो हम इसको अभी जल्दी से लगा लेते हैं। पहला डिजिट है आई, तो हम यहाँ पे करेंगे डबल टैप, तो यह आई आ गया। उसके बाद जी दूसरा डिजिट है एन, तो यहाँ पर हम करेंगे एक दफ़ा लॉन्ग और फिर टैप, तो ये आ गया एन। उसके बाद अगला डिजिट है सी, तो यहाँ पर हम करेंगे लॉन्ग टैप लॉन्ग टैप, लॉन्ग टैप लॉन्ग टैप, तो ये सी आ गया। उसके बाद हम करते हैं ओ, अगला डिजिट है ओ, तो यहाँ पर 3 दफ़ा जो है होल्ड आएगा, यानी कि लॉन्ग, 1 2 3, ये ओ आ गया। अगला डिजिट है एम, तो यहाँ पर डबल होल्ड आएगा, यानी डबल लॉन्ग, 1 लॉन्ग एंड 2 लॉन्ग। ठीक है, एम आ गया। अगला लास्ट डिजिट है वो है सी, तो यहाँ पर आएगा टैप। यहाँ पर एक दफ़ा टैप करते हैं। ये देखिए डेली जो साइफ़र कोड है 14 अगस्त का वो कंप्लीट हो चुका है। तो आप लोग जल्दी से लगा लीजिए और मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह।